तो क्या मेरी स्कूटी का कोई एडिट क्या मुझसे बन पाएगा? तो हेलो गाइस, तो यार अपने कॉलेज से घर वापस आते हुए मैंने करा था अपनी स्कूटी का कुछ वीडियो शूट। तो उन सारी क्लिप्स को यूज करके मैं बनाने वाला हूँ अपनी स्कूटी का एडिट। तो आइए देखते हैं इसका रिजल्ट कैसा मिलता है। तो यार आफ्टर इफेक्ट को ऑन करके मैं बनाता हूँ नया कंपोजिशन और चालू करता हूँ रील की एडिटिंग करना। और यार कई घंटों की मेहनत के बाद आखिरकार मेरा स्कूटी का एडिट बन ही गया। तो ये रहा रील का फाइनल रिजल्ट।